आज हमारे कम्युनिकेबल डिजीज पार्ट 2 में बात करेंगे कि जो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन की वजह से कौन कौन से हमें कम्युनिकेबल डिजीज हो सकते हैं। तो बने रहिए नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिनय गुप्ता। आज का हमारा टॉपिक है रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस। हम आज बात करेंगे रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन से। हम जैसे हमारा जो कम्युनिकेबल डिजीज हम पढ़ रहे थे उसका पहला टॉपिक है रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस। यानी हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में जब किसी तरह का इन्फेक्शंस हो जाता है तो उसे हम कहते हैं रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस। कैसे हो सकता है, कैसे हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में इन्फेक्शन कॉज होता है? तो उस कंडीशन में क्या होता है, जर्म के द्वारा हो सकता है। जर्म में क्या आते हैं, वायरस, बैक्टीरिया और बहुत सारे पैथोजन जो हमारे हैं, जो हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को पूरी तरह से डैमेज कर देते हैं और इन्फेक्शन कॉज कर देते हैं। उसे ही कहते हैं रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस। जैसे कि आप हम नोट्स दे रखे हैं तो आप इसे पढ़ के समझ सकते हैं क्या होता है हमारा रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस। तो हम बात करें आगे, जो हमारा रेस्पिरेटरी डिजीज, जब हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम जब डैमेज होता है तो कौन कौन सा डिजीज हमें हो सकता है। उस कंडीशन में हमें देखिए 6 तरह के डिजीज हो सकते हैं। ट्यूबरकुलोसिस हो सकता है, चिकन पॉक्स हो सकता है, मीसल्स हो सकता है, इन्फ्लुएंजा हो सकता है, डिप्थेरिया हो सकता है, वूपिंग कॉफ हो सकता है। यानी ये अगर जब हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम डैमेज होगा तो इसमें से कोई एक डिजीज हो सकती है। ये नहीं है कि पूरी डिजीज एक ही साथ होगी। जब कोई स्पेसिफिक लंग मतलब रेस्पिरेटरी सिस्टम का कोई स्पेसिफिक पार्ट डिस्टर्ब होगा तो एक स्पेसिफिक डिजीज हो जाएगी आपको। कम्युनिकेबल डिजीज है तो एक दूसरे से फैल सकता है। ट्यूबरकुलोसिस का बात करें तो ट्यूबरकुलोसिस क्या है हमारा, ट्यूबरकुलोसिस से हमारा देखिए प्राइमरी अफेक्टेड होता है इसमें लंग्स। यानी जब ट्यूबरकुलोसिस हो जाता है तो हमारे लंग्स पूरी तरह से अफेक्टेड होने लगते हैं और इसमें और भी बहुत भी सारे आर्गन हमारे अफेक्टेड होते हैं, जैसे इंटेस्टाइन है, ब्रेन है, बोन्स है, जॉइंट है, लिम्फ ग्लैंड है, स्किन, ये भी अफेक्टेड हो सकते हैं। इसका इंक्यूबेशन पीरियड का बात करें तो यह मतलब वीक में भी ये ख़त्म हो सकता है, मंथ में भी ख़त्म हो सकता है। जैसे इसके डोज, इसके इन्फेक्शन मतलब किस स्टेज पे पहुंचा है उसके आधार पर इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है। अगर हम बहुत अच्छी दवा ले रहे हैं, बहुत अच्छे से अपना हाइजीनिक कंडीशन में हम हैं तो हमारे वीक में यह ठीक हो सकता है, मंथ में सही हो सकता है। बहुत ज़्यादा लापरवाही कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मतलब सीरियस केस हो गया है तो उस कंडीशन में हमारा कई साल भी लग सकता है इसे ठीक होने में। इसका ट्रांसमिशन कैसे होता है तो यहाँ पर देखिए ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के द्वारा इसका ट्रांसमिशन हो सकता है, कफिंग के द्वारा हो सकता है। अगर हम बात करें इसका साइन और सिम्पटम का तो टायर्डनेस हो यहाँ पे होता है, यानी हमें थकान फील होती है। लॉस ऑफ एपेटाइट यानी भूख में कमी होती है। लॉस ऑफ वेट यानी हमारे वजन में कमी होती है। एनीमिया की कंडीशन आ सकता है। इवनिंग राइज इन टेम्परेचर, यानी इवनिंग के टाइम में हमें, इवनिंग और सुबह के टाइम में हमें बहुत ज़्यादा हमारे बॉडी का टेम्परेचर हो सकता है। और कफ फॉर लॉन्ग टाइम, यानी जो हमारा कफ है बहुत लॉन्ग टाइम तक आता रहता है। तो इसका अगर ऐसा सिम्पटम आ रहा है तो उस कंडीशन में मतलब पेशेंट को ट्यूबरकुलोसिस है। इसका प्रिवेंशन का बात करें तो प्रिवेंशन देखिए हमारा इसका किसी भी डिजीज का, जो कम्युनिकेबल डिजीज है, पहला इसका प्रिवेंशन हमारा हो सकता है हाइजेनिक कंडीशन। अगर हम हाइजेनिक कंडीशन रखेंगे तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। जैसे हमारा जो ट्यूबरकुलोसिस है इसका मेन वो वैक्सीनेशन आता है और बीसीजी का टीका लगाया जाता है। इसे आफ्टर मतलब आफ्टर बर्थ के बाद इसे एक बीसीजी का टीका लगता है, वो लग जाता है हमें तो ट्यूबरकुलोसिस होने के बहुत कम मतलब वो होता है। और गुड सोशल कंडीशन होना चाहिए इसको प्रिवेंट करने के लिए। और जो हमारा जो मिल्क लेते हैं उनमें इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए, बहुत अच्छे से उससे पास्चुराइज करना चाहिए। आगे हम बात कर ले दूसरा डिजीज चिकन पॉक्स का। चिकन पॉक्स को हम वेरिसेला भी कहते हैं और यह अकर होता है चिल्ड्रेन, मतलब ये चिल्ड्रेन में हो सकता है अंडर 10 ईयर से जो पहले के जो बच्चे हैं उनमें यह हो सकता है। अनकॉमन इन एडल्ट में हो सकता है, एडल्ट में भी मतलब अनकॉमन मतलब एडल्ट के अंदर बहुत सीवियर कंडीशन में होता है, वैसे होता नहीं है, अनकॉमन है।
इंक्यूबेशन पीरियड का बात करें तो 14 से 16 दिन का दिन में का इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है। अब मोड ऑफ ट्रांसमिशन का बात करें तो यह ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के द्वारा हो सकता है। और फ्रेशली कंटामिनेटेड फोमिट्स यूजेज बाई पेशेंट कैन ट्रांसमिट डिजीज, यानी अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति को इंजेक्शन कोई व्यक्ति है उसे चिकन पॉक्स हुआ है, तो अगर उसके शरीर में कोई इंजेक्शन लगाया गया है, उसी इंजेक्शन को आपके शरीर में भी अगर एंटर किया जाएगा तो आपको चिकन पॉक्स हो सकता है। अगर तीसरा हम बात करें, वायरस कैन क्रॉस प्लेसेंटल बैरियर में भी अफेक्टेड फीटस, यानी जो फीटस हमारा होता है मतलब इस वायरस की वजह से भी हमारा हो सकता है, उस वायरस के संपर्क में आने से। अगर हम साइन और सिम्पटम का बात करें तो यह उसमें इस कंडीशन में हमें फीवर होता है, अपीयरेंस ऑफ द रैश इन द फॉर्म ऑफ द क्रॉप ऑन ट्रंक, फेस एंड लिम्स, यानी हमारे जो ट्रंक्स और फेस और लिम्स पे बहुत सारे दानेदार धब्बे पड़ जाते हैं। मसल्स कंडीशन आ सकता है, और जो जिसमें मतलब फर्स्ट टाइम में या 24 घंटे में मतलब ये बहुत ज़्यादा कलरिंग स्पॉट आपके स्किन पर आ जाते हैं, तो ये उसका सिम्पटम है। तीसरा हम अगला बात करें, द लेसन बिकम ड्राइड टू द फार्म स्काल्प्स, यानी स्काल्प्स का भी इस पर फॉर्मेशन हो जाता है, ये उसका सिम्पटम है। बात कर ले इसका प्रिवेंशन के बारे में, तो इसके प्रिवेंशन के लिए हमें एंटीसेप्टिक का यूज़ करना चाहिए, लोकल एंटीसेप्टिक का, जैसे क्लोरहेक्सिडिन आता है, उसे हम यूज करेंगे तो इससे प्रिवेंट कुछ कर सकते हैं कुछ हद तक। और इसमें क्या होता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन को प्रोग्रेस करने से बचने के लिए इसे एंटीबायोटिक्स दिया जाता है। और इसका जो ट्रांसमिशन होता है, अगर पेशेंट में 5 से 7 दिन में इसको आइसोलेट किया जाता है कि इसके अंदर अगर ट्रांसमिशन चिकन पॉक्स का हो गया है। उसका अगला अगर हमें रखना है तो स्टेलाइजेशन करना चाहिए सभी आर्टिकल का, यानी जो भी पेशेंट है वो जो भी आर्टिकल यूज कर रहा है, जैसे बेड कर रहा है, जो भी चीज़ का यूज कर रहा है उसे स्टेलाइज करना चाहिए प्रॉपर। अगले डिजीज का बात कर ले, मीसेल्स का बात कर लें तो मीसेल्स का दूसरा नाम रूबीओला है। यह चिल्ड्रेन में ये भी होता है, 3 से 5 साल तक के बच्चों में यह डिजीज पाया जाता है, ये डिजीज होता है। इंक्यूबेशन पीरियड का बात कर ले तो 8 से 14 दिन इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है। इसका ट्रांसमिशन ड्रॉपलेट के इन्फेक्शन के द्वारा होता है और डायरेक्ट कांटेक्ट के में आने से हो सकता है। और ये जो डिजीज हमारा है यह 2 स्टेज में होता है, फर्स्ट स्टेज और सेकेंड स्टेज। फर्स्ट स्टेज में जब होता है तो उसमें कौन कौन से साइन और सिम्पटम आते हैं, फीवर आता है, रनिंग नोज आता है, कफ होता है, अपीयरेंस ऑफ द रेड स्पॉट इन माउथ होता है, वाटरिंग ऑफ ईयर होता है। इसका मतलब आप समझ रहे होंगे, जैसे फीवर बुखार होता है, रनिंग हो जाता है, नाक से बहुत ज़्यादा पानी आता है, कफ हो जाता है, अपीयरेंस ऑफ रेड स्पॉट इन माउथ, आपके माउथ में सफ़ेद स्पॉट बन जाते हैं जिसे हम छाले कहते हैं, वाटरिंग ऑफ आई हो जाते हैं, जैसे कि हमारे आँख से बहुत ज़्यादा पानी आने लगता है। जब सेकेंड स्टेज में हमारा डिजीज जाता है तो वहाँ पर क्या होता है, रेड रैश सीन हो जाता है, बैक ईयर में रेड का धब्बे पड़ जाते हैं। और आगे हमारा रस स्प्रेड ऑल ओवर बॉडी, यानी हमारे सभी वो जो स्प्रेड होता है, यानी जो रेड धब्बे बनते हैं वो पूरे बॉडी में स्प्रेड होने लगते हैं। इसका प्रिवेंशन का बात करें तो एक्टिव इम्यूनोलॉजिकल प्रोडक्ट इसके लिए यूज होता है। और लाइव एटेन्यूएटेड वैक्सीन जो आता है वो मीसेल्स के वायरस को 1 ईयर एगो दिया जाता है इसके प्रिवेंशन के लिए। पैसिव इम्यूनाइजेशन किया जाता है, और पैसिव इम्यूनाइजेशन में ह्यूमन नॉर्मल इम्यूनोग्लोबिन दिया जाता है, ह्यूमन के लिए नॉर्मल इम्यूनोग्लोबिन प्रोटीन दिया जाता है। इस तरह हमारा सभी कम्युनिकेबल डिजीज के सभी डिजीज ख़त्म हो गए। अगर आपको अभी भी किसी डिजीज के बारे में पढ़ना हो, अगर हमारा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, तो हम आगे और वीडियो बनाएंगे इस पर। और अगर अच्छा लगे तो आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे वीडियो देखने के लिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।